हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं डॉक्टर प्रवीण कुशवाहा, इलेक्ट्रो होम्योपैथिक चिकित्सक। आज हम आए हैं यमुना किनारे के जंगल में। इस जंगल से गुजर रहे थे तो एक बहुत ही लाभदायक पौधा दिखाई दिया, तो सोचा आपके लिए कुछ जानकारी उपलब्ध करा दें। तो आज हम आपको बताने वाले हैं अड़ूसे के लाभ। ये जंगली पौधा है अड़ूसा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। यह पौधा है बहुत ही ध्यानपूर्वक देखें। इस पौधे पर सफ़ेद फूल आते हैं, गुच्छेदार। कोशिश करेंगे अगर इसके फूल दिख जाएं तो आपको फूल भी दिखाने की कोशिश करेंगे। ये आप देख रहे हैं, जंगल में आए हुए हैं हम। कहीं भी फूल नज़र नहीं आ रहे हैं किसी भी पौधे पर। ये भी झाड़ीनुमा पौधा होता है। शायद अभी फूल का सीज़न नहीं है, इसलिए फूल नहीं दिख रहे हैं इस पर। ये देखिए, इसके लाभ हम आपको बता दें। अगर आपके खांसी जुखाम कितना भी भयंकर, कितना भी पुराना खांसी जुखाम हो चुका है, बहुत पुरानी खांसी हो चुकी है, तो कुछ नहीं करना, इसके पत्तों को लेना है। ये जो पत्ते आप देख रहे हैं, बढ़िया साफ पत्ते लेंगे। अगर साफ नहीं है तो उनको धुल के साफ कर लेंगे, और इन पत्तों के साथ में मुनक्का और मिश्री लेंगे। बराबर की मात्रा में डाल के इसका काढ़ा बनाएंगे। काढ़ा बना के सुबह शाम आप पिएंगे। 2 दिन में ही आप बहुत अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। और इसका दूसरा लाभ हम आपको बता दें, घुटनों के दर्द के लिए यह एक बहुत ही, ये समझ लीजिए, अचूक औषधि है। इससे बेहतर घुटनों के लिए कोई औषधि नहीं है। ये देखिए, ऐसा झाड़ीनुमा पौधा होता है, जंगली क्षेत्र में, पहाड़ी एरिया में प्राप्त होता है। हम भी आज एक जंगल के रास्ते से यमुना किनारे से निकल रहे थे तो दिखाई दिया, तो सोचा आपको इसके बारे में जानकारी दे दें। घुटनों के दर्द के लिए क्या करना है, इस पत्ते को तोड़ के साफ कर लेना है। साफ करने के बाद में इस पर जैतून के तेल को लगाना है। जैतून के तेल से इस पत्ते को चिपड़ लेंगे, इस पर जैतून का तेल लगा लेंगे पत्ते पर। इसके बाद उस पत्ते को करेंगे गरम। पत्ते को गरम करने के बाद में जहाँ भी आपके घुटनों में, जोड़ों में जहाँ भी दर्द है, इसके पत्ते को गुनगुना बांध लेंगे, और आप कुछ ही दिनों में देखेंगे कि बहुत ही जल्द और बहुत ही बढ़िया आराम मिलेगा घुटनों के दर्द में। और इसका आप जैतून के तेल में इसको जलाकर इसका तेल भी बना सकते हैं। उस तेल को आप घुटनों पर मालिश करेंगे तो देखेंगे कि आपको इसके बाद किसी भी तरह के घुटनों के दर्द के लिए दवा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर हमारी दी हुई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट में जाके बताएं कैसी लगी हमारी जानकारी। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, और आपके क्षेत्र में इस पौधे को क्या कहते हैं हमें बताने की कोशिश करें, जिससे कि हर क्षेत्र के लोगों को इसके बारे में जानकारी हो सके। मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बगल में आ रहे
सब्सक्राइब पर क्लिक करके बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि हमारे आने वाला हर वीडियो आपको समय पर मिलता रहे। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। EH उपचार यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। धन्यवाद।